Assalamu alaikum. This is Azhar Rizvi, and it's a great pleasure to introduce you to a young aspiring entrepreneur who, mashallah, has done a great job in promoting entrepreneurship, a startup, as well as for a very noble cause for serving mankind. So here is Sara Khurram. Sara, can you please introduce yourself to the audience? Assalamu alaikum. Thank you, Azhar Sahab, for the kind introduction. I think you're a mentor from the start of my journey, and it's very, very nice to be here with you today, as always. I also want to thank IdeaJust Global and Pakistan 100 for arranging this, because it's very important for the young entrepreneurs to listen to what other people in Pakistan have done, ताकि जो हमने mistakes किए हैं वो ना करें और जो हमारी छोटी सी learnings हैं वो pick up कर सकें, so that they can accelerate in their careers and don't have to face the troubles that we faced. So it's a pleasure to be here today. A little bit of introduction about myself. Mera naam Dr. Sara Saeed Khurram hai. I'm a medical doctor by profession and graduated in 2010. I'm also a public health specialist. Maine graduate kiya hai Aga Khan University se as a public health specialist and masters in health policy and management. Aur main ek middle class gharane mein paida hui hoon aur meri story wahan se shuru hoti hai ki when I was born, my parents were very sure ki unhone mujhe doctor banana hai. I was youngest of two brothers. और वो इसलिए था क्योंकि बहुत सारे मिडिल क्लास पेरेंट्स ये चाहते हैं कि उनकी बेटियां डॉक्टर बने, सो दैट उनका रेपुटेशन सोसाइटी में बहुत बढ़ जाए, वो बहुत नोबल हो जाएं और कहीं ना कहीं उनके रिश्ते अच्छी जगह पे हों. बिकॉज पाकिस्तान में व्हेन यू आर अ गर्ल एंड यू आर अ मेडिकल डॉक्टर एंड यू बिलोंग टू अ गुड फैमिली, तो आपकी मेडिकल डिग्री आपको बहुत एलिजिबल कर देती है टू गेट द बेस्ट हैंड इन मैरिज. और कहीं ना कहीं उन्होंने भी ये सोचा, उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं डॉक्टर बनूँ. तो जब मैं बड़ी हुई, आई ऑलवेज न्यू दैट माई मेडिकल करियर चॉइस वुड बी अ डॉक्टर. तो जब मैं अपने मेडिकल कॉलेज में गई, तो और मैं एक ऑल गर्ल्स स्कूल में पढ़ी हूँ, तो जब मैं अपने मेडिकल कॉलेज में गई, सो आई वॉज लुकिंग फॉरवर्ड टू सी सम पीपल ऑफ द ऑपोजिट जेंडर. लेकिन एक बड़े मजे की बात हुई जब अपने हॉल में मैं पहली दफ़ा दाखिल हुई, एंड आई सॉ के पूरे हॉल में देयर वर फीमेल्स ऑल अराउंड एंड देयर वर मेन सिटिंग लाइक इन्वर्टेड कॉमर्स. As we put it in medical school, कि मेरी क्लास थी ऑलमोस्ट 300 स्टूडेंट्स की, जिसमें से 290 व फीमेल्स एंड ओनली 10 मेल्स व इनिशियली एंड देन मोर व एडेड एज कोटा सिस्टम फ्रॉम अदर ज्योग्राफीज एज वेल. तो बहुत लिमिटेड पोर्शन था मेल्स का इन द मेडिकल कॉलेज, एंड दिस इज अ सिचुएशन दैट वी हैव बीन सीइंग सिंस द लास्ट 20-30 ईयर्स, दैट my total medical workforce is of 170,000 doctors and around 70% of this is of female doctors. Lekin hum baat kare agar female doctors ki jo graduate karke practice karti hain, that's only 23%. That means that we have around 80,000 to 85,000 female doctors missing from the ecosystem today jo graduate karne ke baad practice nahi karti. And this is what I saw in my medical school as well, that as we start to graduate, a lot of female doctors, my peers, my colleagues, my friends start getting married, having children, and sort of give up on their careers. And they were very okay, or they were made to believe very okay with the idea ki unko practice nahi karna hai, unko practice karne ki zarurat nahi hai. Lekin iska counter effect jo humne dekha, while I was working as a house officer in civil hospital and even after as a medical officer, we saw ki bahut sare patients jo ek Karachi ke sabse bade tertiary care hospital mein aate hain, वो उन बीमारियों से आते हैं जो उनकी कम्युनिटीज़ में, उनके गांव में ठीक हो सकती थी, लेकिन वो नहीं हो सकी क्योंकि वहाँ पे उनके पास डॉक्टर नहीं था. और इसकी बहुत सारी वजूहत हो सकती हैं कि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, मेडिसिन नहीं है, लैब्स नहीं हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा मसला हमें लगता है वो ये कि वहाँ पर डॉक्टर नहीं है, स्पेसिफिकली फीमेल डॉक्टर नहीं है, क्योंकि मेजोरिटी फीमेल डॉक्टर्स एंड मेजोरिटी ऑफ द मेडिकल वर्क फोर्स तो घर बैठ जाता है. सो दिस इज़ व्हाट आई सॉ इन माई हॉस्पिटल हाउस जॉब इज वेल, दैट पेशेंट्स केम विद टर्शियरी केयर डिजीजेस जस्ट टू डाई इन हॉस्पिटल्स एंड नॉट बीइंग ट्रीटेड. एंड दैट इज द सिचुएशन ऑफ ऑलमोस्ट 50% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ आर कंट्री. वी हैव 270 मिलियन पीपल इन दिस कंट्री एंड 50% ऑफ इट डोंट गेट एन अपॉर्चुनिटी टू सी अ डॉक्टर इन देयर लाइफ टाइम. वन आउट ऑफ फाइव चिल्ड्रन डू नॉट सी देयर फिफ्थ बर्थडे. 37% वुमेन स्टिल डिलीवर एट होम एंड वी हैव वन डॉक्टर फॉर 1,000 पीपल. लेकिन मसला ये है कि इसमें से 75% डॉक्टर्स या उससे भी ज़्यादा अर्बन एरियाज में होते हैं और रूरल एरियाज में 50-20% डॉक्टर्स जाते हैं. सो आई बिलीव के दिस प्रॉब्लम, दिस इज अ टू फोल्ड प्रॉब्लम, वेर वी हैव अ सप्लाई चेन प्रॉब्लम इन विच वी आर नॉट यूजिंग फीमेल डॉक्टर्स टू देयर एप्टीट्यूड पोटेंशियल ड्यू टू अ सोशल इशू, एंड देन वी हैव अ डिमांड चेन प्रॉब्लम where people are not getting access to doctors despite them being available in the country. So in my experience, I realized that the only way we can bridge these two together is through technology.
एंड दैट टेक्नोलॉजी इज कॉल्ड टेलीमेडिसिन इन हेल्थ केयर. यानी एक पेशेंट एक डॉक्टर को अगर फिजिकली नहीं देख सकता तो एटलीस्ट वर्चुअली देख के उसको मशवरा दे दे. टेलीमेडिसिन एक $130 बिलियन मार्केट बनने जा रही है in 2025. सो दैट इज़ अ प्रूफ. एंड ऑल्सो अ बिगर प्रूफ इज कि जहाँ हमारे पास 100 मिलियन लोगों के पास हेल्थ केयर नहीं है पाकिस्तान में, वहाँ 75 मिलियन लोगों के पास स्मार्टफोन्स अवेलेबल हैं. तो देन मी एंड माई को फाउंडर इफ्फत ज़फ़रागा वी क्रिएटेड अ कंपनी विच इज़ कॉल्ड सेहत कहानी, जिसका मेन मकसद है कि हर इंसान के पास हेल्थ केयर का एक्सेस होना चाहिए. द स्लोगन इज डेमोक्रेटाइजिंग हेल्थ केयर फॉर ऑल. What we do is we connect female doctors to patients who need healthcare using a telemedicine platform. हमने शुरुआत की थी with creating clinics in low income communities, जहाँ पे लोगों के पास smartphones नहीं है. हम वहाँ पे physical clinics बनाते हैं. We hire nurses who connect patients to online doctors when they come to their clinics. And in 1.5 years, we also transitioned in creating a mobile application that allows a patient to connect to a doctor directly in less than 3 clicks and in less than 60 seconds. यानी कि आपके पास अगर स्मार्टफोन है, आप कहीं भी बैठे हैं, किसी इमरजेंसी में हैं, तो आप फोन उठाएं, आपको एक लिस्ट ऑफ डॉक्टर्स नजर आएगी, आप एक बटन दबाएं और आप एक डॉक्टर से ऑडियो वीडियो या चैट कंसल्टेशन पे बात कर सकते हैं. वी हैव बीन एक्टिव एंड ऑपरेशनल सिंस द लास्ट 3 years. वी हैव सीन ऑलमोस्ट 250,000 पेशेंट्स इन आर क्लिनिक्स एंड ऑन आर मोबाइल ऐप इन दीज 3 years. वन वीडियो कंसल्टेशन बाय क्वालिफाइड डॉक्टर. हम अभी तक एक 1500 फीमेल डॉक्टर्स का नेटवर्क बनाने में कामयाब हो चुके हैं, जिसमें हमारे पास जनरल फिजिशियंस हैं, स्पेशलिस्ट हैं और मेंटल वेलनेस स्पेशलिस्ट हैं. एंड आवर डॉक्टर्स हैव ट्रीटेड पेशेंट्स सच एज थायराइड कैंसर, इनफर्टिलिटी सिंस 20 years, एब्डोमिनल पेन्स, सर्वाइकल कैंसर्स ऑन जस्ट हिस्ट्री एंड एग्जामिनेशन शोइंग कि अगर आपके पास एक क्वालिफाइड डॉक्टर का एक्सेस हो आपकी विसिनिटी में, आपके फ़ोन में, तो आपकी कितनी प्राइमरी केयर इशूज सही टाइम पर डायग्नोज होकर एंड हो सकते हैं. I think what me and my team, which is alhamdulillah 137 people team now, hamara maqsad ye hai ki in the next 5 years, we should be able to induct 50,000 female doctors in the workforce. We should be able to treat at least 25 million lives in Pakistan. Aur hum apni technology ko jo humne ek platform banaya hai, usko na sirf Pakistan mein balki Pakistan se bahar jitne mumalik hain, jo region mein hain, jinke paas healthcare access ka issue hai, wahan par hum apna platform export kar sakein aur ek Pakistani based technology ko वहाँ पर यूज़ कर सकें विद द पाकिस्तानी बेस्ड डॉक्टर्स एज वेल. एंड वी ऑल्सो वॉन्ट टू मेक हेल्थ प्रोएक्टिव. हम बहुत सिंसेयरली काम कर रहे हैं इनटू एआई एंड मशीन लर्निंग ऑन आर प्लेटफॉर्म कि पेशेंट की हेल्थ को हम सिर्फ मैनेज नहीं बल्कि बेटर कर सकें. हम उनकी डिजीज जर्नी की प्रोग्रेशन को रोक के उनको वहीं पर बेहतर कर सकें, बजाय इसके कि वो एक टर्शी केयर हॉस्पिटल में 70 साल की उम्र में आए सिर्फ मरने के लिए, ना कि जिंदा रहने के लिए. So that's my little journey that I've explained in 5 minutes. Thank you very much. Yeah. I hope that was okay. Thank you so much, Sara. मैं तो माशाल्लाह आपको पिछले शायद 6-8 साल से देख रहा हूँ, तो आपने बहुत काम किया है. It's wonderful to see. बहुत जल्दी आपने दरिया को कूजे में बंद कर दिया. मगर एक दो सवाल में फॉर द स्टार्टर्स पूछना चाहूँगा. पहले ये बताइए कि बच्चे अमूमन स्टार्टअप शुरू करते हैं और एक एरिया बड़ा निग्लेक्ट करते हैं, मेकिंग अ फाउंडिंग टीम. हाउ इम्पोर्टेंट इज हैविंग अ फाउंडिंग टीम, और उसमें इमोशंस कितने होने चाहिए और प्रैग्मेटिज्म कितना होना चाहिए, ये बताएं बच्चों को. जब टीम बनाएं अपनी फाउंडिंग टीम, उसमें क्या क्या चीज़ें देखें गौर से वो. आई थिंक सर मेरी, मैं अगर कहूँ कि अगर सेहत कहानी किसी भी मुकाम पे है या हमने थोड़ी बहुत सक्सेस हासिल की है, इट्स ओनली बिकॉज वी हैड अ वेरी स्ट्रॉन्ग फाउंडिंग टीम इन द स्टार्ट. वी वर अ टीम ऑफ 6 पीपल एंड मोर इम्पोर्टेंटली मी एंड माई को फाउंडर वर टुगेदर. अगर मैं अकेली होती या वो अकेली होती तो हम किसी भी चैलेंज का सामना नहीं कर सकते थे. वी हैव फेलियर्स एवरी डे एंड द ओनली रीजन वी कम आउट ऑफ इट इज कि कहीं वो मुझे बोलती हैं कि सब ठीक हो जाएगा और कहीं मैं उनको बोलती हूँ कि सब ठीक हो जाएगा. So when you're starting out, it's very important that you have at least 2 or 3 people in your team in lead positions jinko jo us problem ko utna hi passionately feel karte ho jitna aap feel karte hain. Ye bada zaruri hai. I think emotional dependence sirf aapke idea pe aapke vision pe honi chahiye ki jo 3-4 log shuru mein saath kaam kar rahe hain unhe pata hona chahiye ki 5 saal baad humne milke yahan pahunchna hai, hamari company ka ye KPI hona chahiye, hamara vision ye hai. Bahut sare log इमोशंस में बह के दे बिकम वेरी बिटर और वो अपने इमोशंस को हैंडल नहीं कर पाते, तो लड़ाइयाँ हो जाती हैं, झगड़े हो जाते हैं, वेरी इमोशनल अबाउट योर प्रोडक्ट, फीडबैक नहीं ले सकते.
And me and my co-founder, you know, we also fight on a daily basis on certain things. But I think one thing that we do know about each other is that we respect each other. We know what is good for the company. So in the end, we know that we don't have to do our work. If we don't have to talk to any personal reason, we'll show up at a meeting together. We'll make sure that everyone knows we're together on one page. And externally to the audience, we always present that, you know, we are one team. We are not two people sitting together. And also, I think as female co-founders, because hum ek dusre ki humne journeys dekhi hai, we both became mothers and mothers for the second time during our company's progress. There was a lot of support. She and I, you know, we travel alternatively. Hum ek dusre ko mauka dete hain travel karne ka taki dusre bacche dekh sake. Hum ek dusre ke bacche dekhte hain jab ek teesre ko meeting mein jana hota hai. Hum ek dusre ko timing mein flexibility dete hain. To ye bahut zaruri hai ki in tamam cheezon ke andar, I think respect and passion for your vision. These two things are very important for the team. Wonderful. अच्छा आप दूसरी चीज पे आते हैं टीम बन गई आपकी आप और इफ़र और दो तीन लोग और साथ हो गए अगला आता है कि how to road map your journey because you have to have a business plan or whatever you may call it a document. तो जब आप एक business plan लिखना चाहते हैं तो क्या आप दोनों ने मिलके क्या you had to hire experts in finance and marketing कैसे वो कैसे कंप्लीट किया आपने अपना रोड मैप कैसे लिखा कब लिखा और बाकी आपके लिए स्टार्टअप्स के लिए क्या एक वो है कि जब आजकल एक ट्रेंड हो गया कि एजाइल एजाइल हर चीज़ फॉरन शुरू करो बट आई थिंक यू नीड टू पुट सम कैप्स यू नीड टू पुट ऑन अ पेपर चाहे उसे बिजनेस प्लान कह रहे हैं बिजनेस मॉडल कैनवस कह रहे हैं जो भी कह रहे हैं आप हालांकि अलग अलग एरियाज हैं तो आपका क्या मशवरा है बच्चों को कि जब वो अपना जर्नी शुरू करें तो कैसे अपनी जर्नी को रोड मैप करें फॉर द नेक्स्ट टू ईयर्स और थ्री ईयर्स आई थिंक सर हमारी टीम में एक बहुत मज़े की बात है कि मैं एक बहुत डिटेल्ड ओरिएंटेड इंसान हूँ तो मैं अगर एक चीज़ सोचूंगी तो मैं उसके 10 स्टेप सोचूंगी एंड मेरी पार्टनर इफ़त जो है वो एक विजनरी हैं तो वो 5 साल की चीज़ सोचती हैं सो आई थिंक हम एक दूसरे को बहुत कॉम्प्लीमेंट करते हैं बट हमने इस तरह स्टार्ट किया था कि जब हमने शुरू में शुरू किया तो हमने अपनी एक प्रोडक्ट से शुरू किया था विच वॉज आर क्लिनिक्स हमने एक क्लिनिक बनाया वो बहुत अच्छा चल गया उस वक्त हमने कुछ भी लिखा हुआ नहीं था वी थॉट कि हम जाएंगे हम क्लिनिक खोलेंगे वो चल जाएगा उसमें सब परफेक्ट होगा और वो हो भी गया लक वाज ऑन आवर साइड हमने एक टेलीमेडिसिन का आइडिया इंप्लीमेंट किया एंड इट वर्क रियली वेल पेशेंट्स आना शुरू हो गए हमने फिर सोचा कि अब तो हम बहुत कप्तान हो गए इस चीज में तो अब हमने एक दूसरा क्लिनिक भी खोला हिजरत कॉलोनी में इन द सेम सिटी वो क्लिनिक टैंक हो गया दो महीने में क्योंकि हमने ना मार्केट रिसर्च की थी ना नीड्स असेसमेंट की थी ना कुछ हमने सर्वे कराया था हम बस लक पे चल रहे थे सो दैट मोमेंट वी रियलाइज के वी नीड टू पुट सम स्टैंडर्ड्स टुगेदर इन एवरीथिंग व्हेटएवर यू वर डूइंग सो एक तो हमने कोशिश की कि हम अपने बिजनेस को डिफाइन करें कि हमारा प्रोडक्ट क्या है हम क्या सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो सोल्यूशन हम कस्टमर तक कैसे पहुंचाएंगे और हमें कैसे पता लगेगा कि ये सोल्यूशन कस्टमर को चाहिए भी कि नहीं और हम इससे पैसे कैसे बनाएंगे Because from day one, we were very, very clear कि हम एक NGO नहीं है we are a for-profit social enterprise और हम अपना जो भी काम करेंगे उससे हम पैसे कमा के दिखाएंगे कि this actually becomes sustainable. Right. So then we start working on a business plan जिसमें हमने problem, solution, market, opportunity, you know, risks, mitigations, पूरा अपने competitors को define करना वो सब कुछ time by time किया लेकिन एक चीज जो हम हर साल करते हैं वो ये कि हम अपने KPI सेट करते हैं एट द बिगिनिंग ऑफ द ईयर हर चीज के यू नो हमारे एक ऑपरेशनल KPIs होते हैं एक फाइनेंस के KPIs होते हैं एक मार्केटिंग के होते हैं एक सेल्स के होते हैं पूरा लॉन्ग टर्म प्लान बना के उसको ईयर बाय ईयर ब्रेक करते हैं और फिर उसकी फाइनेंशियल प्लानिंग करते हैं तो फिर हम एक बजट बनाते हैं कि हमने इस साल के इस चीज में कितना पैसा एलोकेट करना है और हम कोशिश करते हैं कि हम उस बजट से डेविएट ना करें फॉर एग्जाम्पल अगर हमने सोचा है कि हमें सॉफ्टवेयर बनाना है और उसमें अपने $100,000 लगाने हैं तो फिर हम 100,000 या उसके आसपास ही रखें मैंने ये देखा है कि जो नए एंटरप्रेन्योर्स हैं वो समझते हैं कि जब वो जाएंगे और कोई आइडिया इंप्लीमेंट करेंगे तो बहुत शॉर्ट टर्म सक्सेस आएगी बहुत जल्दी आएगी और विदाउट एनी हार्डशिप्स आएगी ऐसा नहीं होता आई हैव मेड इनफ मिस्टेक्स इन माई शॉर्ट करियर टू रियलाइज के यू फेल एंड देन यू रियलाइज दैट वॉट योर मिस्टेक वॉज देर मेनी पॉइंट्स दैट आई फील दैट यू नो वी कुड हैव डन बेटर एंड फास्टर बट आई थिंक द जर्नी वॉज इन लर्निंग मैं एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ जब हमने अपना सॉफ्टवेयर बनाने का सोचा तो वी वर टू डॉक्टर्स हु थॉट कि मोबाइल ऐप वो तो 3 महीने में बन जाती है उसमें क्या यू नो इट्स नॉट अ बिग थिंग हमने एक ग्रुप ऑफ फ्रीलांसर्स ढूंढे और उनको हमने दे दिया प्रोजेक्ट जब 3 महीने बाद हमें ऐप मिलनी थी वो 8 महीने बाद मिली
और वो ऐसी ऐप थी कि उस पर चाइनीज रैपर्स ओवर रैपर्स ओवर रैपर्स लगे हुए थे, उसमें कुछ भी काम नहीं करता था. दैट इज व्हेन वी रियलाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ टेक्नोलॉजी एंड अ गुड टेक्नोलॉजी कंपनी हु कैन क्रिएट दैट प्रोडक्ट फॉर यू एंड द अमाउंट ऑफ मनी दैट गोज इनटू इट. आई गेट वेरी सरप्राइज जब नए बच्चे आके कहते हैं कि हम 10 लाख में ऐप बना लेंगे, 8 लाख में वेबसाइट बन जाएगी. वी नीड टू रियलाइज दैट एवरीथिंग कम्स टू द कॉस्ट एंड दैट कॉस्ट इज जस्टिफाइड. सो इफ आई हैड टू गिव you know an advice to the young entrepreneurs ki ek to apne business plan pe kaam kare, apne pehle saal ke kpis pe kaam kare, pehle saal ke budget pe kaam kare, and put appropriate time and appropriate things. Agar software banane mein 6 mahine lagenge wo 1 mahine mein nahi banega. You need to make sure that you are truthful to yourself so that you can provide the best quality product to your audience. So that will be my 2 cents. Wonderful. Aakhri ek minute mein aur puchna chahunga ki jab aap ki naya kaam karte hain, बच्चे अमूमन शुरू हो जाते हैं, हाउ इम्पॉर्टेंट इज गोइंग एंड टॉकिंग टू डोमेन एक्सपर्ट्स, पीपल हु वर्क इन दिस इंडस्ट्री फॉर 5, 10, 20 years, 30 years. तो आपने इस पर कभी फोकस किया, कोई डोमेन एक्सपर्ट से बातचीत की, आपने क्या किया, कैसे, आपका मशवरा क्या बच्चों के लिए, क्विकली 1 मिनट. सर मैं तो एक डॉक्टर हूँ और मैंने जो भी सीखा है, आई हैव नो हिस्ट्री ऑफ फैमिली बिजनेस, नो हिस्ट्री ऑफ पर्सनल एक्सपर्टीज इन बिजनेस. तो मैंने जो भी सीखा है बिकॉज ऑफ मेंटर्स लाइक योरसेल्फ एंड अदर पीपल हु हैव टॉट मी, हु हैव who have directed me, who have scolded me from time to time ki ye galat hai, isko theek kare. We learned financial planning from an advisor, right from the basics of Excel to make financial plans and to follow it. So it's very important. You need to have a group of mentors in your relative fields jinse aap time to time jaake baat kar sake. If you think you're the master of all trades, that's unfortunately not true. You need to learn from people and take their advice and very open to feedback. जब अपने माँ बाप की बात और डांट से डरते हैं और उनकी बात पे अमल करते हैं, मेंटर्स आर लाइक पेरेंट्स, सो यू नीड टू लिसन टू देम एंड नॉट टेक ऑफेंस व्हेन दे टेल यू नथिंग इज, दिस इज नॉट राइट, इट्स ओनली फॉर योर ओन गुड. एब्सोल्युटली. चलें सारा, थैंक यू सो मच. आपने तो पूरा वाकई में पहले भी और बाद में भी, यू हैव गिवन सच एक्सीलेंट एडवाइस टू द स्टार्टअप्स. और माय मैसेज टू स्टार्टअप्स इज के सारा जैसी बच्चियां जो हैं जिस तरह की हैं अवेलेबल, उनसे बात करें, पूछें, सीनियर से पूछें, बिजनेस प्लान जरूर बताएं. Business plan is a must. Our team is again another very important area. I think excellent discussion, Sara. Ab hum aate hain young students ki taraf, because I think we have 2 or 3 students who would like to ask some questions from you. So the first is Sara. Sara, please go ahead with the question. Assalam alaikum, Sara. Walaikum assalam. Kaise hain aap? Main theek hoon. Aap kaise hain, Sara? I love your name. Wonder why. So you know my name. My name is Sara Tariq and I am a student of Startup Pakistan program. I belong to Lahore. I went to FC College University in Lahore. So my question to you is, you being a female entrepreneur, you're working in a field that is not just in Pakistan but globally very heavily male dominated. So I would like to know, as do many other female students, what are the initial challenges that you had to face being a female, and then what advice could you pass on to other female entrepreneurs starting up with their ideas? Hi Sara, thank you very much for the question. Aur ye question mujhse bahut hota hai aur mere paas is sawal ka ek hi jawab hai. जब आप एक रूम में एंटर होते हैं किसी से बात करने के लिए, किसी से नेगोशिएट करने के लिए, किसी से बात कर मनवाने के लिए, किसी की बात मानने के लिए, बिकॉज बिजनेस इज ऑल अबाउट मीटिंग पीपल, नेटवर्किंग, नेगोशिएशंस एंड मेकिंग श्योर यू आर वर्किंग विद पीपल, मैं कभी इस माइंडसेट के साथ किसी रूम में दाखिल नहीं होती कि मैं एक औरत हूँ और उस रूम में बहुत सारे आदमी हैं. मैं इस माइंडसेट से दाखिल होती हूँ कि मैं यहाँ पर इस काम के लिए आई हूँ, ये मेरा पॉइंट है इस मीटिंग का, मैंने ये चीज़ करके निकलनी है. And whether there's a man sitting or there's a woman sitting who's listening to me, it doesn't matter. So in my work, I'm not a man, I'm not a woman, I'm a person who's there. And I think that comes in me specifically because of my background in medicine, because medicine ka koi gender nahi hota. Hum bachpan se sunte hain doctor ka gender nahi hota. It also comes from my my family environment, jahan pe I was never treated lesser to my brothers. In any case, I was treated more to my brothers. So my confidence as a female comes from there initially, then my medical education. And then my work environment, because I honestly, except a few incidences where there was a cliche against that I'm a woman, maine dekha hai ki I have seen men to respect me, to talk to me, to work with me in the same manner as they would work as another man.
in my space. And that brings me to one conclusion, ki agar aap apna kaam sincerity se kar rahe hain, agar aapko pata hai aap kya baat karne hain, agar aapka homework complete hai, so people, even if they want to judge you, they won't be able to. Because we think that men don't have issues in life, in their startup journey. My husband is a startup entrepreneur. I also see him struggling on a daily basis. Uske challenges alag hai. So yeah. I think it's very important to know why you are there, to know your work, to know your business, to be extra prepared to answer any questions, and to be very confident in your skin. Ki main yahan isliye hoon kyunki main ye deserve karti hoon. I need to speak up because I have the privilege to speak in as compared to a lot of women jinki awaaz nahi hai Pakistan mein. So when you can't go with that mindset, this male versus female theory, it doesn't really count at the end of the day. What counts is your work and your passion for it. This is my way of battling the male-female divide in the country. And that it is what gives me confidence to deal with my male counterparts on a daily basis. Okay. Thank you so much. So between the two Sarahs, excellent question and excellent answer. And I think the second student is Sheryar, if I'm correct, if I got his name correctly. Sheryar, please. Assalamu alaikum, ma'am. मेरा नाम शहरयार यूसुफ है, मैं कायदे आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से बीएस बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन कर रहा हूँ और मैंने अपने एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी का आगाज आइडिया जे स्टार्टअप पाकिस्तान को होटमान से किया। मैम आप एक इनोवेशन लेके आई हैं पाकिस्तान में मेडिकल इंडस्ट्री में, तो मैम हम जानते हैं कि डॉक्टर का जो काम होता है वो ज़्यादा फिजिकल होता है, वो फिजिकली एनालाइज करता है चीज़ों को, फिजिकली उसका इक्विपमेंट होता है, उससे वो बेहतर तरीके से जजमेंट कर पाता है। तो ये जो आपने एक इनोवेशन लेके आई है कि आप थ्रू डिवाइस उससे डॉक्टर से बात करती हैं, तो ये कितना एक्यूरेट है, इसकी एक्यूरेसी के बारे में थोड़ा सा बताइएगा। और दूसरी चीज है कि पाकिस्तान में हम देखते हैं कि हम बात करते हैं डॉक्टर के पास जाना हो तो मशवरा ले लेते हैं, लोगों से मशवरा लेते हैं कि वो डॉक्टर पुराना डॉक्टर है, वहां पर वो ट्रस्ट वर्दी है, उस पर ट्रस्ट किया जा सकता है, वो जो दवाइयां देगा वो ठीक देगा, बाकी चीजों में हम एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं, इन्वेस्टमेंट में हम एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं, क्या होगा पैसे जाएंगे क्या होगा, लेकिन हेल्थ पे लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, हेल्थ उस पर जाते हैं जिसके पास उन्हें छोटी होती है। तो आप माशाल्लाह एक सक्सेसफुल, आपने जैसा कहा कि 3 इयर्स हो चुके हैं आपको इस वेंचर में, तो आपने लोगों में कैसे ये ट्रस्ट बिल्ड किया कि आप ये जो यहाँ पर डॉक्टर्स हैं ये सर्टिफाइड हैं, ये ऑथेंटिसिटी इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट है। तीसरी चीज़ ये बताइएगा कि हम जानते हैं कि यकीनन हेल्थ बेसिक नीड भी है और बेसिक नीड होने के साथ ये एक $1 trillion की इंडस्ट्री भी है मेडिकल की, तो ये कितना कॉस्ट इफेक्टिव है, क्या ये जो सोल्यूशन है डॉक्टर के साथ ट्रीटमेंट से, क्या ये एलीट क्लास के लिए है या ये लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के लिए भी है? जी थैंक यू। तो पहले मैं आपके पहले क्वेश्चन का जवाब दूंगी विद एन एग्जांपल। माय मदर इन लॉ हैड स्टमक पेन, वो कराची के सबसे बड़े गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट के पास गई, उसने उनकी शक्ल देखी, पूछा आपको क्या हुआ है, जब वो बता रही थी अपना प्रॉब्लम तो उसने पर्चा निकाला और दवाई लिखना शुरू कर दी और 10 दवाइयों का एक पर्चा पकड़ा के 2.5 मिनट में मेरी मदर इन लॉ को कहा बीबी आप चली जाएं। शी वॉज अपाल्ड कि मैं अपने फिजिशियन से क्वेश्चन नहीं कर सकी जिसकी मैंने 3,000 फीस भरी है। देन वी वेंट टू अ GP जो हमारे मोहल्ले में है एंड ही सैट डाउन विद माई मदर इन लॉ एंड 20 मिनट्स उन्होंने चुप करके से मेरी मदर इन लॉ की बात सुनी, फिर उन्होंने 3 दवाइयाँ लिखी उनको दे दी। टिल डेट मी एंड माई होल फैमिली गोज टू दैट GP एंड नॉट टू एनी रेनाउंड फिजिशियन। तो जब आपका क्वेश्चन था उसमें आपका आंसर था कि विद अ डॉक्टर यू हैव अ ट्रस्ट रिलेशनशिप। हम जिन आइडिया पे काम कर रहे हैं वो दो चीज़ों को मिटिगेट कर रहा है। हम लो इनकम कम्युनिटीज में काम करते हैं जहाँ पर डॉक्टर का एक्सेस है ही नहीं, मतलब वहाँ पर ऑल्टरनेटिव नहीं है। लोग क्वैक्स को, घोड़े गधे के डॉक्टर्स को, midwives को दिखाते हैं for their primary healthcare issues. So when we provide them a doctor online who listens to their problems for 15-20 minutes, this is an upgrade as compared to the alternative that they have at a cheaper cost. क्योंकि वहाँ पर quack भी 200 रुपए लेता है, हम 50 रुपए लेते हैं। That's the first thing. जो हमारी mobile app है, वो इसलिए बनाई गई है कि अगर आपके घर में कोई परेशानी है, कोई emergency है जो primary care की है, रात के 12 बजे, 2 बजे आपको डॉक्टर नहीं मिल रहा, टर्शी केयर हॉस्पिटल्स अवेलेबल नहीं है, आपके पास गाड़ी नहीं है, तो अपना फोन उठाएं और 60 सेकंड्स में आप एक डॉक्टर से बात करें। अगेन द ट्रस्ट फैक्टर कम्स इन कि वो डॉक्टर आपको क्वालिफाइड मिलेगा, टाइम देगा, आप उसकी सारी रेलेवेंट डिटेल्स पढ़ सकते हैं ऐप पे। और इसका बिगेस्ट एग्जाम्पल हमने कोरोना में देखा है। कोरोना में टेली मेडिसिन की इंडस्ट्री ट्रिपल फोल्ड ग्रो करी है। व्हाई? बिकॉज जब आपके पास OPD लॉकडाउन हो गया, टर्शी केयर हॉस्पिटल्स एट रिस्क हो गए, लोग कहीं जा नहीं सके, तो सब डिजिटली डॉक्टर को दिखाना शुरू हो गए। ब्रिटेन के हेल्थ मिनिस्टर ने कहा है कि उनके 70-80% प्राइमरी हेल्थ केयर विजिट्स टेलीमेडिसिन पे होने चाहिए टू सेव कॉस्ट, टू सेव द डॉक्टर्स टाइम, टू सेव द पेशेंट्स टाइम।
70-80% लोग पाकिस्तान में प्राइमरी केयर इश्यूज के लिए डॉक्टर के पास जाते हैं, वो इश्यूज जो आराम से टेली मेडिसिन पे ट्रीट हो सकते हैं विद ओवर द काउंटर मेडिसिन या ओनली काउंसलिंग. सो वी डील विद प्राइमरी हेल्थ केयर इश्यूज एंड वी बिलीव कि एक मुल्क जहां पर सिर्फ 170,000 डॉक्टर्स हैं, जिनमें से भी 80,000 डॉक्टर्स काम नहीं कर रहे, उस मुल्क में जहां पर 85% लोगों के पास डॉक्टर मिल 85% रूरल एरियाज में रहते हैं, उनको डॉक्टर नहीं मिलता, अगर आप फोन पे एक मोबाइल पे डॉक्टर इंट्रोड्यूस कर दें, सो यू सी अ रिमार्केबल डिफरेंस इन द क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ पीपल. सेकेंडली, आई थिंक ऑन द कॉस्ट इफेक्टिवनेस क्वेश्चन, आप जब डॉक्टर के पास जाते हैं, आप फीस देते हैं स्पेशलिस्ट की 2,000-3,000 रुपए, सेहत कहानी पे वही स्पेशलिस्ट आपको 700 रुपए का मिलता है. आप एक जीपी के पास जाते हैं, वो 700 रहता है, सेहत कहानी पे वही स्पेशलिस्ट आपको 200 रुपए पे मिलता है. सो दिस इज नॉट अ प्रॉब्लम फॉर द इलीट, दिस इज अ प्रॉब्लम फॉर, दिस इज अ सॉल्यूशन फॉर एवरीवन. एंड वी आल्सो हैव डिफरेंट पैकेजेस टू मेक श्योर कि हम लोगों को अकोमोडेट करें. तो वी हैव सब्सक्रिप्शन पैकेजेस, आप 200 का पैकेज लें और पूरे महीने डॉक्टर को दिखाएं, आपको कुछ नहीं देना पड़ेगा. दैट मीन्स कि अगर आप 3 विजिट भी कर रहे हैं तो एक विजिट आपको 75 रुपए का पड़ रहा है, 75 रुपए का एक विजिट. So I think if you do about the cost, it is extremely cost effective, it is easy, it is convenient. Doctors can earn more, patients, jab ek low income community mein ek patient apne ghar se jata hai ek tertiary care hospital, wo na sirf doctor ke paise deta hai, wo travel ke paise deta hai, wo khane ke paise deta hai, wo transport ke paise deta hai, wo dawai ke paise deta hai, aur wo apne din ki dihaadi mein miss kar deta hai. So to eliminate that cost into 50 rupees per consultation in our clinic, I think it's 1/10 or 1/15 of the cost. So it is extremely cost effective and that's been proven all over the world now. Yeah. We wish you great luck for the excellent questions. Excellent. Aapne to balki bombard kar diya with 3 questions, all great questions, and you took them very well. MashaAllah, acha aapne reply kiya. Acha, I think we have come to an end to our discussion. Sara, thank you very much for being here with us. Thank you, Chief. MashaAllah, I'm sure the students of IDIGS must have learned a lot startups ke liye, and you are a role model. I hope people follow you on Facebook, LinkedIn, jahan bhi aap available hain, and we need more people like you, more girls like you, more entrepreneurs like you. Let's thank you. Thank you. Bender bhai, to aapko bahut bahut mubarak ho, well done, keep it up. Thank you so much. Thank you, ji. Thank you so much. Thank you.